अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल तहसीन डायरीज़। तो कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही मज़ेदार मसाला भिंडी की रेसिपी। प्याज को स्लाइस करके तो सबने ही भिंडी बनाई होगी, तो मैंने सोचा क्यों ना आज आपको एक अलग तरीके से भिंडी की रेसिपी बताई जाए। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे, मेरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ मैंने लिया था हाफ़ कप ऑयल और उसमें मैंने ली है भिंडी। भिंडी को मैंने आधा किलो मैंने भिंडी ली थी। भिंडी को मैंने अच्छे से धोया, धो के इसको कट कर लिया छोटे छोटे पीसीस में। हाफ़ कप ऑयल को गर्म किया और उसमें मैंने भिंडी को डाल के अब मैं इसको यहाँ पर फ्राई कर रही हूँ। ये प्रोसेस तो सभी जानते हैं कि भिंडी को पहले फ्राई किया जाता है। हमने अच्छे से यहाँ पर भिंडी को फ्राई कर लिया है। भिंडी को तब तक फ्राई करना है कि जिसमें जो लेस होती है इसकी वो ख़त्म हो जाए और इसका भिंडी का जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। तो जी ये भिंडी, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताएं कि भिंडी किस किस की फ़ेवरेट सब्ज़ी है। मेरी तो फेवरेट है, आप लोग भी बताएं किस किस को भिंडी बहुत पसंद है। तो यहाँ जी भिंडी फ्राई हो रही है। अगर तब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो किस बात की देर है, जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो की जो नोटिफिकेशन है वो आप तक पहुँच सके। और आगे आपको कौन सी रेसिपी चाहिए आप मुझे कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ और आप ख़ुद भी बताएँ कि आप लोग भिंडी किस तरीके से बनाते हैं। तो जी यहाँ पर जो है वो भिंडी फ्राई हो चुकी है। अब मैं इसको निकाल लूँगी। यहाँ मैंने सारी भिंडी को प्लेट में निकाल लिया था। अब मैंने उसी ऑयल में जिसमें मैंने भिंडी फ्राई की थी उसमें जो ऑयल बच जाएगा उसी ऑयल में मैंने डाला है 1 टेबलस्पून ज़ीरा। ज़ीरे को जब हल्का सा कलर आ जाए तो इसमें हम शामिल करेंगे 1 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अब हम इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे कि जो हमारे अदरक लहसुन का कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए और इसको हल्का सा कलर आ जाए। तो जी ये यहाँ पर हमारा जो अदरक लहसुन है वो ब्राउन हो चुका है, अच्छे से इसका कच्चापन ख़त्म हो गया है। अब मैंने यहाँ पर ली थी तकरीबन 4 मीडियम साइज़ के मैंने प्याज लिए थे जिसको मैंने बारीक चॉप कर लिया था। आपने इसमें जो प्याज है वो स्लाइस करके नहीं, बिल्कुल बारीक चॉप करके इसमें डालना है। अब हम इसको प्याज को इतनी देर तक पकाएंगे कि इसका जो कलर है वो चेंज हो जाए। हमें बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना, सिर्फ इसका कलर लाइट ब्राउन करना है और इसका कच्चापन जो है वो अच्छे से ख़त्म हो जाए। तो यहाँ पर जी प्याज हमारी जो है वो फ्राई हो रही है हल्की आंच पे। यहाँ हमारी प्याज जो है फ्राई हो चुकी है। अब यहाँ पर हमने लिया था 1 टमाटर और 2 से 3 हरी मिर्चें, उसको भी मैंने पेस्ट बना लिया था और इसको इसमें डाल के अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। तो जी ये जो टमाटर प्याज के साथ पक चुके हैं। अब हम इसमें जो है वो खुश्क मसाले शामिल करेंगे जिसमें मैंने सिंपल से मसाले, जिसमें मैंने सिर्फ 1 चम्मच लाल मिर्च, हाफ़ चम्मच हल्दी, हस्बे ज़ायक़ा नमक। मसाले आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ हम थोड़ा सा पानी डालकर इसको मसाले को अच्छे तरीके से भून लेंगे। मसाला जो है वो हमारा अच्छे से भून चुका था। अब हम इसमें शामिल करेंगे जो हमने फ्राई करके रखी थी भिंडी, उसको फ्राई करेंगे। अगर आप चाहें तो आप जो मसाला था उसको लिक्विड भी कर सकते हैं थोड़ा सा। मैंने इतना लिक्विड ही नहीं किया, आप उसको थोड़ा सा पानी डालकर रख सकते हैं दम पर और उसके बाद इसमें भिंडी शामिल कर देंगे। लेकिन मैंने इसको ज़रा खुश्क ही रखा है, मैंने इसको लिक्विड ही थोड़ा सा नहीं किया, चाहे तो वो भी कर सकते हैं। तो यहाँ जी हमारी जो है भिंडी वो उसको अच्छे से मैंने इसके साथ मिक्स कर दिया है। अब हम यहाँ पर इसको 5 मिनट के लिए हल्की आंच पर दम दे देंगे ताकि जो तमाम मसाले हैं वो भिंडी में भी शामिल हो जाए। तो यहाँ जी हमारी मज़ेदार सी भिंडी मसाला की रेसिपी जो है वो तैयार है। ये बहुत ही मज़े की बनी थी। आप अपने घर पर एक बार ये ज़रूर बनाकर सबको खिलाइएगा, इंशाल्लाह सब आपकी तारीफ़ ही करेंगे। तो जी अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। ओके जी, अल्लाह हाफ़िज़।